કેન્દ્રીય રેલવે મંત્રી અશ્વિની વૈષ્ણવ ગુજરાત પ્રવાસે છે કેન્દ્રીય ગૃહમંત્રી અશ્વિની વૈષ્ણવ કાલુપુર રેલવે સ્ટેશનની મુલાકાત લેશે કાલુપુર રેલવે સ્ટેશનના રીડેવલપમેન્ટ કામગીરીની સમીક્ષા કરશે રેલવેના અધિકારીઓ સાથે કામગીરીને લઈને પણ ચર્ચા કરશે ચોવીસ હજાર કરોડના ખર્ચે કાલુપુર રેલવે સ્ટેશન તૈયાર થઈ રહ્યું છે અદ્યતન સુવિધાઓ આ રેલવે સ્ટેશનમાં ઉભી કરવામાં આવશે દેશનો સૌથી મોટો કોનકો વિસ્તાર કાલુપુર રેલવે સ્ટેશન પર બનશે त्रीस लिफ्ट से हजार कार माटे पार्किंग तिमना माटे चार लिफ्ट है से, चार स्टार होटल, मॉल, शॉपिंग फूड समावेश रूफटॉप, चार्जिंग स्टेशन सहित पचीसिंग अन्य सुविधाओं मुझे अच्छा लग रहा है इंजन बनाने की प्रधानमंत्री और बहुत रिकॉर्ड टाइम में वहाँ पे फैक्ट्री बनी है और जो वहाँ पे इंजन बना है नया अभी बन रहा है डेढ़ दो महीने का काम उसमें बाकी और है करीब करीब कंप्लीट होने को आया है वो फैक्ट्री पूरी बन गई है तो इंजन का जो काम है उस इंजन को अगर आप देखोगे तो ऐसा लगेगा कि डेटा सेंटर जैसे होता है ना कंप्यूटर सेंटर जो होता है कंप्यूटर सेंटर जैसा वो इंजन बना है बहुत ही अच्छा इंजन बना है तो मैं अभी यहाँ से स्टेशन दो चीजें और देखने जाऊंगा एक तो दाऊद की फैक्ट्री देखने जाऊंगा एक बार पूरा उसका इंस्पेक्शन हो जाए तो फिर माननीय प्रधानमंत्री जी को निवेदन करेंगे उसके उद्घाटन के लिए और करीब डेढ़ दो महीने के अंदर अंदर सारा काम कंप्लीट का हो जाएगा उसका इंजन का और दूसरा एक सौ मीटर लम चौड़ा सौ मीटर की एक ब्रिज है जो कि एक सिंगल स्पैन का ब्रिज है वो भी एक देश के अंदर एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक काम है हाई स्पीड ट्रेन का वो भी अभी देखने जाऊंगे